सीजन फोर तो ऑफ कोर्स आई एम वेरी हैप्पी टू बी पार्ट ऑफ माया, क्योंकि ऑब्वियसली जब कोई शो या फिल्म हिट होती है तो उसके फ्रेंचाइज के साथ जुड़ने में एक अपना अलग ही मज़ा होता है. ऑफ कोर्स उसके साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, क्योंकि नाउ अब दारोमदार हम पे है, ये तो प्रूव कर चुके हैं कि माया 1, 2, 3 वो सुपर हिट्स, तो माया 4 का हिट होने में हमारा योगदान क्या है अब समझ में आएगा. लेकिन मेरे लिए उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि मैं कृष्णा के साथ काम कर रहा हूँ, इनके दादाजी के साथ काम कर चुका हूँ, इनके पिताजी के साथ काम कर चुका हूँ और अब इनके साथ काम कर रहा हूँ. और मेरे लिए वो बहुत ही एक इमोशनल जर्नी है, बहुत मज़ा आ रहा है. एंड आई एम एक्सट्रीमली ग्लैड दैट आई एम डूइंग दिस शो विद हर. इसकी जो मैं इसको ज़्यादा नहीं कहता हूँ, लेकिन इसके पिताजी को कहता रहता हूँ कि इसकी जो डेप्थ है, एक इमोशनल डेप्थ है, बहुत यंग लड़की है लेकिन वो इमोशनल डेप्थ बहुत ज़रूरी है माया 4 के लिए. तो आई एम वेरी हैप्पी एंड आई एम ऑल्सो हैप्पी टू वर्क विद आइंद्रिता, who is a fantastic actor. Aindrita, how is your experience working with us? Yeah, I've known Rohit for a while, I think a year and a half or 2 years. And well, as he said, I'm super elated to be part of this show. So Vikram Hatsa, he called me, and when he approached me for this script, I had absolutely no doubt in my mind. But yeah, that's the thing. So it's a very, very different concept. Abhi tak saath mein bhi maine kabhi aisa concept ki nahi hai. And first time I'm working with a woman director, so I'm really excited because the it's been different. Like south mein, most of the directors I've worked, all have been men. So it's the first experience with a woman director, and it's been super fun. Also, the script is bahut hi acha hai. It's yeah, I think, and as he said, there's a huge responsibility on us, on my shoulder also. Ki first of all, of course, Hindi mein, this is one of my first few experience. The Hindi mein. So, but yeah, I mean, it's great. I'm really happy to be part of the show. And Krishna, आपसे जानना चाहूँगा कि आपके ऊपर कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. पहला सीजन आपके फादर ने डायरेक्ट किया था, जिस तरीके से आपने बताया, तो उन्होंने क्या क्या मतलब आपको ब्रीफ दिया कि अब इसको किस तरीके से आपको आगे लेके जाना है, क्या कुछ कहना चाहेंगे इस बारे में? तो माया 1 पापा ने बनाई थी, माया 2, 3 एंड नाउ 4 मैं बना रही हूँ. तो व्हेन आई मेड माया 2, थॉट यही था कि व्हेन पीपल सी इट, दे शुडंट थिंक के माया 1 बेटर थी, दे शुड थिंक के माया 2 बेटर थी, व्हिच दैट्स व्हाट हैपेंड. एंड इट वाज अ बिगर हिट देन माया 1. And which is great, because dad is so experienced and he is such a veteran in the film industry. And directing this one is very different from directing the second and third, क्योंकि इसमें as they said जो emotional depth है वो बहुत बहुत अलग है. It's something that I have to imagine and put on screen. It's like, it's not like a love story ke do ladka ladki mile and haath pakad ke they went for a date and then family mein problem hua and then they got over it. It's a very intense love story about a married couple from Indore that comes to Bombay. A man who is very, very ambitious. Uske ambitions, uske shaadi ki kaise the problems that his ambitions create in his married life, and the woman who is so orthodox in her head, how she deals with her sexuality, and how together the marriage is made to work. So it is very, very difficult. It's very, very sensitive. There is एक बहुत thin line होती है disgusting और classy में, you know. It can be made very sleazy if not careful. तो वो line maintain करना is very important. And इसी के साथ में जिस तरीके से रोहित ने बोला and मैम ने बोला कि जब आप एक level पे आ जाते हैं, मतलब जैसे कि season 1 हो गया, season 2 हो गया, तो pressure बढ़ता जाता है. तो as a director, आपके ऊपर कितना pressure बढ़ गया? I mean, बढ़ा है, क्योंकि 1 did well, 2 did even better, 3 did very well. It's still trending on Jio Cinema. And now 4, so I mean 4 has to be better than 1, 2, and 3. So wo pressure to hai, lekin I think luckily I have good actors who understand the script. And I think one thing, so I'll tell you, I was very nervous when my dad said, you know, Rohit Roy and all, because okay, he's very well known, and I thought ke, you know, will he listen to me, and you know, I'm a 26-year-old girl
and he is so experienced. I mean, his experience is my age. Good one, yeah. I was just like, okay, will I be able to? But they've even Andrita, you know, coming from the south, having to learn Hindi, she's been so supportive. So her has been very supportive. Like there are times in which I just know ke Krishna just put the camera, they will handle it, and that is very beautiful. रोहित जी, आप क्या कहना चाहेंगे? तीन जनरेशन के साथ में आप काम कर चुके हैं, दादा जी के साथ में, फादर के साथ में, एंड अब कृष्णा जी के साथ में. सो हाउ वाज योर एक्सपीरियंस विद कृष्णा? कृष्णा के साथ मैं जैसे आपको पहले भी बताया, मेरे जो एक्सपीरियंस है, मुझे दो चीज़ें हैं. पहली बात तो ये है कि ये मेरे लिए बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं इसके साथ काम करूँ, मुझे डिलीवर भी करना है और मेरे एक्सपीरियंस को इनका हथियार बनाना है, इनका शील्ड बनाना है, इनके अगेंस्ट नहीं जाना है. क्योंकि इनका जो वरी था वो बिल्कुल सही था कि भाई इतने एक्सपीरियंस एक्टर हैं, बात सुनेंगे, या हो सकता है कि कल मैं बोलूँ कि मुझे इसी तरह शूट करना है तो क्या मैं इन्हें बोल पाऊँगी कि नहीं मुझे ऐसे करना है. तो ये सारी चीज़ें एक एक्सपीरियंस, और ख़ासकर चूँकि ये विक्रम की बेटी है तो मेरे लिए वो जो भी होता है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी डबल हो जाती है. और विक्रम के साथ तो मेरी बहुत लड़ाइयाँ होती हैं, मतलब सेट पे भी लड़ाई झगड़ा हो जाता है, वैसे भी बात करते करते लड़ाई, तो उनके साथ लड़ाई झगड़ा कर सकता हूँ, इनके साथ न लड़ाई कर सकता हूँ, न झगड़ा कर सकता हूँ, न कुछ कर सकता हूँ. तो हैविंग सेड दैट, मैंने बार बार एक बात कही है कि एक 26 साल की लड़की जब इस किस्म का एक शो हैंडल करती है, ये कोई इरोटिक थ्रिलर नहीं है. मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि पिछली तीन माया के हिसाब से ये अलग इसलिए है क्योंकि ये एक इमोशनल कहानी है, एक जर्नी है दो लोगों की, दे गो थ्रू टर्मोइल. अब उसका थॉट इरोटिक हो सकता है, उसका कॉन्सेप्ट जो अंडरलाइंग कॉन्सेप्ट है, लेकिन उसमें बेसिकली एक ईक्यू लेवल चाहिए, इमोशनल क्वेश्चन बहुत ज़रूरी है जो इनमें है. तो एक 26 साल की लड़की जब ऐसा शो हैंडल करती है और जब मुझे वो कुछ समझाती है, और मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा ऑन कैमरा कि ज़्यादातर मैं लोगों की नहीं सुनता हूँ, ज़्यादातर मैं लोगों की नहीं सुनता हूँ क्योंकि एक एक्सपीरियंस से एक इनहेरेंट समझ आ जाती है कि ये सीन ऐसा होगा. जितनी बार कृष्णा ने आके मुझसे कहा है कि मुझे ये चाहिए, मुझे इस तरह से चाहिए, तो पहले एक आध दिन मैंने बोला यार, और एक बात मैं इनके कैमरे पे कह दूं कि इनके पिताजी के साथ मेरी कॉन्वर्सेशन हो चुकी थी कि बेटा तेरे को लगता है मेरे जैसी है लेकिन बहुत ज़्यादा स्टबन है, संभाल लेना. तो पहले एक आध दिन वो बात घूम रही थी और मैंने नोटिस किया, ख़ास करके हम लोग एक जेल का सीक्वेंस कर रहे थे, जब आप देखेंगे आप समझेंगे जिस तरह से उसने मुझे डायरेक्ट किया. That scene went up many many notches higher because of the way she directed me. और मेरे साथ बहुत कम हुआ है कि मुझे कोई direct करता है, जैसे कि फिल्में भी जो करता हूँ या टेलीविजन या OTT, इससे पहले भी क्या बहुत कम लोग होते हैं क्योंकि वो लोग assume कर लेते हैं कि अगर रोहित को कहा है तो वो तो कर ही लेगा, डायरेक्टर भी है, एक्टर भी है, वो तो कर ही लेगा. बट ये बोलती है कि रोहित सर, आई वॉन्ट इट लाइक दिस, आई वॉन्ट टू सी इट लाइक दिस. कभी कभी मैं बोल देता हूँ कि यार ये मेरे को ऑर्गेनिक नहीं लग रहा है, ये मैं नहीं करूँगा, तो ये सोचेगी अच्छा कैन वी फाइंड अनदर वे बिकॉज आई वॉन्ट इट लाइक दिस, तो फिर मैं सोचता हूँ कि कैसे किया. तो ये मेरी जर्नी रही है यार. रोहित जी ने तो बता दिया, आप क्या बताना चाहेंगी? या सो विद कृष्णा, एज ही सेड, बहुत शी इज वेरी मैच्योर फॉर हर एज. और मैंने अभी तक आज तक जो काम किया है, वेदर इट्स इन कनाडा और बंगाली, हमेशा एक बहुत चाइल्ड लाइक स्टीरियोटिपिकल कैरेक्टर प्ले किया है, पर इसमें सो इट्स अ मच मोर मच्योर कैरेक्टर. और तो रिया कृष्णा हैज बीन हेल्पिंग मी हाउ टू बी सो कंपोज्ड इन वॉइस, हमेशा के लाइक शी विल शो मी नो नो डोंट बी चाइल्ड लाइक दैट. सो या सो आई डोंट बी अ गर्ल, बी अ वुमन. या सो आई हैड दैट लर्निंग एक्सपीरियंस फ्रॉम हर एंड ऑफ कोर्स रोहित. कैरेक्टर का तो ऐसा है कि एक नॉर्मल छोटे शहर का लड़का है, पढ़ाई लिखाई में तेज था, लॉयर बन गया, लेकिन लॉयर बन के या तो आप किसी छोटे शहर में बड़े लॉयर बन सकते हैं या किसी बड़े शहर में आके बड़ा लॉयर बनने का सपना देख सकते हैं. तो मैंने वो सपना देखा था, और वो सपना हासिल करने के लिए, और जो एक सच्चाई है आजकल की दुनिया में, वो सपना हासिल करने के लिए आप कहीं तक भी जा सकते हैं. जो दायरे बनाए हैं सोसाइटी ने, कभी कभी वो दायरे भी आप लांघते हैं क्योंकि आपको वो सक्सेस दिख रही है और आपको पता है कि मेरे अंदर वो हुनर है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे थोड़ा सा एक किसी का हेल्प लेना पड़ेगा या सिचुएशन का, या आई नीड अ क्रच एंड आई नीड सम सपोर्ट. और वो सपोर्ट
कभी वो लाइंस ब्लर हो जाते हैं, आपको पता नहीं चलता, और एक बार उस रास्ते पे चले गए आप तो वापस आना बहुत मुश्किल होता है। और इस कहानी की मेरे हिसाब से जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है कि ये दोनों उस दहलीज को लांघते हैं लेकिन इनका प्यार इतना गहरा है कि उस दहलीज के इस पार वापस आ जाते हैं, ये बहुत कम होता है। तो मेरे लिए, मेरे को गूज़बम्स आ गए ऑलरेडी ये सोच के, क्योंकि बहुत मुश्किल है आजकल की दुनिया में, वंस यू कॉम्प्रोमाइज देन देयर इज नो कमिंग बैक फ्रॉम दैट। तो बट हमारे केस में ऐसा है नहीं, हमारे केस में ऐसा है कि माया फोर जब एंड होगा तो लोगों के चेहरों पे मुस्कान भी होगी, हैप्पीनेस के टीयर्स भी होंगे, और एक इंस्पिरेशनल होगा कि यार ये लोग कर सकते हैं तो हमारा भी होगा।